शाह की जानब से मेरे तमाम सुनने वाले देखने वालों बहन भाइयों असला आज का जो वजीफा लेकर आया हूँ वो हमारे आका नबीजीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्हम का फरमाया हुआ है कि ऐसे सात मौके कि जिन पर अगर दुआ मांगोगे तो इन शाह रबनात आपकी वो दुआ रद्द नहीं करेंगे सुबह अल्लाह वो कौन से मौके हैं वो अभी मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इन शाह आपको बाकी वीडियो की तरह वजायफ ये भी आपको पसंद भी आएगी और इनशाला इस पर अमल भी करेंगे और अल्लाह पाक हम सब के ऊपर आप पर आसानियाँ करे जो भी इस वीडियो को लाइक करता है शेयर करता है दुआ मांगता है आमीन कहता है सब के अल्लाह पाक तो में अजाफा फरमाए स्वय अपनी जात के किसी का मोहताज ना करे आमीन या रब आलमीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा खातमनबी जी ने फरमाया कि ऐसे सात मौकों पर दुआ मांगोगे तो दुआ रद्द नहीं होगी इस वीडियो में जानते हैं कि कौन से मौके हैं हजरत इमाम अली अलीस्म की खिदमत में एक शख्स आकर कहने लगा या आसा कौन सा वक्त है कि जब इंसान दुआ मांगे और दुआ रद्द ना हो बस ये कहना था तो इमाम अलीम ने फरमाया मैंने अल्लाह के रसूल अल्ला शरीक के ख़ात्मनबी रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा वसल्लम से सुना कि तीन मौके ऐसे हैं जब अल्लाह दुआ रद्द नहीं करता वो पूछने लगे यालीम वो कौन से लमे है इमाम अलीलाम ने फरमाया जब इंसान का जिस्म कांपने लगे जब इंसान का जिस्म कांपने लगे उस वक्त दुआ मांगी हुई दुआ अल्लाह ताला रद्द नहीं करता दूसरा जब दिल में अल्लाह का डर उभरने लगे ऐ शख्स उस वक्त मांगी हुई दुआ अल्लाह ताला रद्द नहीं करता और तीसरा जब इंसान की आंखें नम हो जाएं से भीग जाएं शर्मिंदगी की वजह से भीग जाएं अल्लाह के उस वक्त भी मांगी हुई दुआ अल्लाह कभी रद्द नहीं करता याद रखना इन तीनों हालतों में इंसान कायनात की जो चीज मांगे वो उसे मिलने लगती है चाहे वो सफ़ा मरवा जितना सोना ही क्यों ना हो हमें चाहिए कि अल्लाह ताला से ज़्यादा से ज़्यादा दुआ मांगे कि इससे उसकी रहमत जोश में आती है दुआ के बारे में कुरान मजीद लारेब किताब में अल्लाह ताला ने मुतअद्दिद जगह हिदायत दी है इन के आयत मुबार है दुआ की अज़मत वाज होती है सूर्य बकरा की आयत नंबर एक सौ छियासी वन एटी सिक्स में इर्शाद बारी ताला है और ए पैगम्बर जब तुम से मेरे बंदे मेरे बारे में दरियाफ्त करें तो कह दो कि मैं तो तुम्हारे पास हूँ जब कोई पुकारने वाला मुझे पुकारता है तो मैं उसकी दुआ कबूल करता हूं सुबह अल्लाह तो उनको चाहिए कि मेरे हुक्मों को माने और मुझ पर ईमान लाए ताकि नेक रास्ता पाए अल्लाह के प्यारे नबी खातम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सलम ने दुआ की अजमत उसकी बरकतें दुआ के अदाब और दुआ करने के बारे में वाज हद दी हैं। ऐसी बेमिसाल बेशुमार हदीस है जन में दुआ का जिक्र है और दुआ की अहमियत और फजीलत को वाजह किया गया है हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजीहा से रवायत है कि रसूल करीम ख़ाबी सल्लाम ने फरमाया दुआ कार आमद और नफ़ा मंद होती है और इन हवादस में भी जो नाज़िर हो चुके हैं और इनमें भी जो अभी नाजिल नहीं हुए बस ए खुदा के बंदो दुआ का एहतमाम करो एक और हदीस हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद से मरवी है कि हजरत मोहम्मद खातमनबी जीन सल्लाम ने इर्शातर माया अल्लाह से उसका फजल मांगो क्योंकि अल्लाह को ये बात महबूब है कि उसके बंदे उससे दुआ करें और मांगें अल्लाह करम से उम्मीद रखते हुए इस बात का इंतज़ार करना कि वो बला और परेशानी को अपने करम से दूर फरमाएगा आला दर्जे की इबादत है दुआ और इबादत दुआ अल्लाह और बंदे के दरमियान एक ऐसा मखसूस और और उसके खालिख के दरमियान बरह रास्त रहा है जिस बंदे ने अपने मबूद से अपने दिल का हाल सीधा सादा तरीके से बयान कर देता है बंदा अपने परवरदिगार से दिन रात दिन हो या रात के किसी भी हिस्से में दुआ मांग सकता है कोई खास वक्त इस मकसद के लिए मुकर नहीं तो ताहम से मुबारक दुआ के लिए दर्ज जैर खास भी साबित हैं। इन औकातों में इन वक्तों में दुआएं बहुत जल्द कबूल होती है नंबर वन नंबर एक रात का आखिरी हिस्सा यानी पिछली शब बेदार होकर नमाज तहज पढ़ने के बाद की दुआ जुम्मे के दिन में भी एक कबूलियत की सात घड़ी है इसमें दुआ कबूल होती है शब कदर में दुआ मांगने मांगे जाने वाली दुआ अज़ान के वक़्त की दुआ फर्ज़ नमाजों के बाद की दुआ सद की हालत में मांगी जाने वाली दुआ कुरान मजीद की तिलावत ख़त में कुरान के वक्त मांगी जाने वाली दुआ रमज़ान शरीफ के महीने में अवतार के वक़्त की दुआ अल्लाह हम सब का हम युनासर हो आमिर दुआ के लिए हाथ उठाएं या रब तला गुनागार हैं बदकरदार हैं खताकार हैं माफ़ी के तलब गार हैं जो भी हमने ये अमल किया ने एक मकसद के लिए किया हमारे अमाल कबूल कर हमें मांगना नहीं आता बिल मांगे अता फरमा बार अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर बार जिन घरों में बहन बेटियाँ और बेटे बैठे हैं बार उनके नसीब अच्छे कर बेटियों के बहनों के घर आबाद रख बारे राब उलादों को नेक साले औलाद अता फरमा बार में मांगना नहीं आता बिन मांगे अता फरमा बीमारों को शफा याबी अता फरमा रिस्क में बरकत अता फरमा बार ला मोहताजियाँ ख़त्म कर परेशानियाँ ख़त्म कर हमें अपनी जात के अलावा किसी का मोहताज न कर हमें अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर हमें अपनी जात के अलावा किसी का मोहताज न कर आमीन पीर साजिद हुसैन शाह की जानब से गो सेफ़ इंटरटेनमेंट फाइव की जानब से आप सबका बहुत शुक्रिया असलम कुम चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें शेयर करें जारी